मैं आ गया आपको न्यू छोटी सी इंटरेस्टिंग सी वीडियो लेके। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और नहीं अच्छी लगे तो डिसलाइक कर दीजिएगा वीडियो को। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन को ऑल पर कर दीजिए, जिससे आपको अपना कोई भी न्यू वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन पहले ही मिल जाएगी। जैसे स्टार्ट द वीडियो, जैसे कि हम देखते हैं अपने पेज पर मोबाइल स्टार्ट किया हम लोगों को इसमें वॉइस नहीं आती है, तो आपको सिंपल से इसमें दो क्लिक करनी है आपको, जैसे कि। और गाइस वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको समझ में आएगा कि वीडियो को आपको कैसे करना है, नहीं तो आप नहीं कर सकते हैं। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखना। जैसे कि देख रहे होंगे आप, अभी अभी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। आपको सिंपल से आपको फ़ोन में जाकर दो क्लिक करनी है। आपको सिंपल सा छोटा सा काम है, आप वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। और बैक करने के बाद गैस अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है आपको। उसमें आपको सर्च करना है प्राइवेट DNS। आप प्राइवेट DNS को सर्च करेंगे, ये सर्च करता हूँ, उसमें लिख के आ गया। मैंने पहले से ऑन कर रखा है, इसको मैं ऊपर के आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये आपने ऑन किया, इसको ऑन कर लीजिए। इस पर लिख कर आपको सर्च लिखना है केवल ओनली DNS गूगल, इतना लिख कर आप सेव कर दीजिए। उसके बाद फाइनली आप बैक आ जाइए, अपने पबजी मोबाइल को चालू कर लीजिए। उसके बाद देखते हैं बस अब अपनी आवाज़ आई है नहीं आई है। बस सॉरी गाइस, थोड़ी नेटवर्क प्रॉब्लम है। अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आवाज़ आ गई तो गाइस इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी है। चलिए देखते हैं। तो गाइस देखा आपने, फाइनली हमारी आवाज़ आ गई है। तो आप लोग जो भी हैं अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए, अगर जिसको नहीं पता है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर दोस्तों। वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी।